गुड मॉर्निंग गोकुलधाम। दया रसोई में काम कर रही है। टन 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 और अभी फोन पे अहमदाबाद की बात कर रही है। अहमदाबाद। टन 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 टन। हे जीरे, हे जीरे। अभी जेठालाल का फोन आएगा। ढोलीरा ढोल रे बगाड़ मारे हिजड़े से हिजड़े। बस उठा लिया उसने। जल्दी, बापूजी ज्ञान पेर रहे हैं। रघुपति राघव राजाना भिड़े का स्कूटर सखाराम। बस मूतने गैप उठा। जेठालाल और बबीता अकेले हैं। सोसाइटी कंपाउंड में खड़े हैं वो।